जय माता जी। राम राम सीताराम। महाभारतवासी उद्योग पर्व अध्याय 14। जो गांधारी पण बोलशे अने एनी मां हाचू बोलशे, कारण के महान तपस्वी नी हती, शंकर भगवान नी भक्त हती, पण ते खटकीन घेर आवे गई थी। श्री कृष्ण नी वात सांभळी गांधारी महर्षिओ अने सभ्य संपसठ रीते सांभळे तेम पोताना पुत्र दुर्योधन ने कह्यु, दीकरा तारा पिता जन्म थी अंध हता, तेथी तेमने हस्तिनापुर नी राजगादी मळी नहीं, अने सिंहासन ऊपर पांडु राजा नो राज्याभिषेक थयो। पांडु राजाए वन गमन कर्यु, ते वेळा तेमने समग्र राज्य नो कार्यभार तारा पिता अने काका ने सोंप्यो हतो, तेथी तू तो युवराज पण नथी अने राज्य पण तारो अधिकार पण नथी। पछी तू शू जोईने पांडवों राज्य तारू राज्य से एम माने से, ये आखा राज्यना अधिकारी युधिष्ठिर से। दीकरा काई राजा थवानी कल्पना करवाथी राज्य मड़े खरुं? कदाश मड़े तो जे अनिति थी मेड़वेलू होय ते संस्वाय खरुं? जे पोतानी इंद्रियोना दास से ते लांबो समय राज्य करी सकता नथी। पोतानी जातने वश करिया विना आत्माओ अने मंत्रीगण ने वश करवा जाय, आत्माओ अने मंत्रीगण ने वश करवा जाय, शत्रुओं ने वश करवा जाय, ते तो सर्व रीते नष्ट भ्रष्ट थाय छे। काम क्रोध लोभ मोह अने अहंकार जेवा पोताना शत्रुओ ऊपर जे विजय मेळवे छे ते आखी पृथ्वी ऊपर विजय मेळवी शके छे। तू जाणतो होईश के पितामह द्रोणाचार्य कृपाचार्य शकुनी कर्ण अने दुशासन मारा पक्षमां छे, तेथी विजय निश्चित छे, परंतु ते ये तारी समजण साव खोटी छे। पितामह अने आचार्य मने तो जेवो जे तू से तेवा पांडवो पण छे, परंतु पांडवो सदाचारी अने सत्यनिष्ठावान छे, तेथी तेवो तारा करता वधारे प्रिय छे। तेवो तारा आपेला अर्थ अने उपर निर्वाह करे छे, तेथी तेवो तारा पक्ष में उभा छे, परंतु निर्दोष पांडवों ऊपर प्रहार करता तेमना हाथ ढीला पड़ी जशे, एमां एमनो वांक नथी। मानव स्वभाव एवो छे के निर्दोष ऊपर हाथ उपड़तो नथी। भाई मारी आटली वात मानी ले अने श्री कृष्ण तारा पितामह अने आचार्य जेवा वडीलजनोनुं मान राख। पांडवोए अर्धुं राज्य आपी दे, तारू कल्याण थशे, तू श्री कृष्ण ने शरणे जा अने सुखी था। दुर्योधने कह्युं, मातृश्री मारो निर्णय दृढ़ अने अटल छे, पांडवो मारी साथे युद्ध करीने अर्धुं नहीं आखुं राज्य मेळवी दे, हवे मारे कोईनी शिखामण सांभळवी नथी। कारण के आ माने पण मानतो ज नथी, मरवा नथी तो माने थोड़ो। गांधारीए कह्युं, मूर्ख तू आ शुं कहे छे, तने युद्ध जलवर सड़ियो से, के शू तू एटलू ध्यान में राखजे के जया धर्म से त्या विजय से अने जया अधर्म से त्या पराजय से। दुर्योधन शिखामण सांभळीने अड़कड़ाई गयो हतो, पोतानी मातानी शिखामण सांभळी क्रोधातुर बनी पग पसाड़ी हाथ ने हवामां उछाड़ीने त्यांथी पोताना मंत्रा नहीं गृह में चालियो गयो। त्या कर्ण शकुनी दुशासन अने जयद्रथ साथे गुप्त मंत्रणा करी लीधी। पहला जे घाट घड़ियो हतो ते प्रमाणे कृष्ण ने झड़पथी बंधी बनावी कारावास में पूरवानो तेणे निर्णय करी लीधो। कारण के मुरेख होय आवाज भगवान ने पूरवो हतो, एने मान बापनो ना कोईनो नत मानतो। आ वात सांभळी सात्विके गुप्तसर द्वारा जाण थता तेणे कुंतवर्माना संकेत करी अशस्त्र शस्त्र भरेला रथो मगावी लीधा अने प्रवेश द्वार पासे पोताना सैनिकोनी टुकड़ीओ वयुबंध द्वारनी बंने पासे गोठवी दीधी। आ प्रमाणे गोठवणी कर्या पछी तेणे श्रीकृष्ण तथा धृतराष्ट्र ने दुर्योधनना
कावतरानी जान करी। श्री कृष्ण कह्यू महाराज आपना दुराग्रही पापी पुत्र ने हवे कशु कहवा जेवु नथी, दुर्योधन अहंकार तजी नम्र थवानो नथी, कोईनी शिखामण सांभाळवानो नथी, एटले तमे पण तेने समजावानो प्रयत्न करशो नहीं। तेने मने पकड़वानुं कावतरुं कर्युं, होय तो ते हवे तेने अटकवुं न जोईए, ते अभिमान में सकी गयो छे, परंतु आ क्षणे ज हूँ एने हतो न हतो करी सकूं एम छू, परंतु हूँ अत्यारे दूत बनीने आव्यो छू, एटले ए मारो धर्म नथी। दुर्योधनना खावतरानी वात सांभळी धृतराष्ट्र ढगाई गया, तेमणे अनुसर मोकली दुर्योधन ने सभा में बोलाव्यो अने कह्युं अलिया मूर्ख, तू केशवने कारावास में पूरवा मथतो हतो, शूँ हवाने मुठ्ठी में पकड़ी शकाशे, अग्नि ने हाथ थी अटकावी शकाशे, आखी पृथ्वी ने माथा पर उसकी सकाशे, आवुं अविसारी कृत्य तारा विना बीजो कौन करवा तत्पर थाय, जे वस्तु विदुर पासे से ते आपणी पासे नथी, जो श्री कृष्ण वश थसे तो प्रेम ने वश थसे, एटले तू समझतो नथी। आटलू कही धृतराष्ट्र ऊंडो निश्वास नाख्यो। विदुर बोलियो दुर्योधन तारा कावतरा प्रमाणे ते वर्तन करी होत तो पतंगियो जेम दीवामां पड़ीने भस्म थाय छे, तेम आजे तारी दशा थशे थई जशे। विदुर काका के बरोबर, कारण के दुर्योधन आ वात करे एटले कृष्ण भगवान ने पकड़वो होय तो बहु मोटी वात छे। ये जो खुद भगवान समझा वगो तो मूर्ख न हो, थोड़ा समझे मूर्ख, क्या कोई दी न समझे, एट मूर्ख ने मर बापा कहता कि मूर्ख ने समझावा नहीं, मूर्ख ने मराय, मूर्ख मरे तब के पागड़ी उतारो तो पागड़ी विना माथा मारे लाकड़ी, मूर्ख ने दबी ज ना, जय माता दी।